पार्ट 5। शेर और डॉल्फिन। एक शेर था। जंगल का राजा होने के कारण सब उससे डरते थे, इसलिए उसका कोई मित्र नहीं था। एक दिन शेर नदी किनारे घूम रहा था। उसे नदी में ऊपर की तरफ तैरती डॉल्फिन दिखाई दी। शेर डॉल्फिन को देखकर रुक गया। डॉल्फिन भी उसे देखकर किनारे पर आकर उससे बात करने लगी। शेर को डॉल्फिन का व्यवहार बहुत अच्छा लगा। उसने कहा, सुनो, मैं जंगल का राजा हूँ और तुम हो जल की रानी। क्या तुम मुझसे मित्रता करोगी? मुसीबत आने पर हम दोनों एक दूसरे की मदद करेंगे। दोनों मिलकर उसका सामना करेंगे, तब हमें कोई हरा नहीं पाएगा। डॉल्फिन मान गई। शेर और डॉल्फिन दोनों रोज मिलते और खूब बातें करते। कुछ दिन बाद शेर नदी के किनारे घूम रहा था। तभी एक जंगली सांड वहां आया और शेर के आगे तनकर खड़ा हो गया। उसे लड़ने की चुनौती देने लगा। शेर जंगल का राजा था, वह भला सांड से क्यों डरता? शेर और जंगली सांड में बुरी तरह लड़ाई ठन गई। सांड बहुत ताकतवर था। शेर को उससे जीत पाने में बड़ी मुश्किल आ रही थी। आखिर किसी तरह उसने सांड को मार भगाया, लेकिन इस लड़ाई में शेर भी बुरी तरह घायल हो गया। लड़ाई के बाद उसने नदी में तैरती डॉल्फिन को गुस्से से देखा और उलाहना देते हुए कहा, तुमने तो अच्छी दोस्ती निभाई, मेरी तो जान पर बन आई थी। तुमने मेरी कोई मदद नहीं की। सच्ची दोस्ती क्या ऐसी ही होती है? डॉल्फिन बोली, है शेर राजा, बात तो तुम्हारी सही है, पर इसके लिए जिम्मेदार मैं नहीं, कुदरत है। प्रकृति ने मुझे ऐसा बनाया है कि जल में तो मैं शक्तिशाली हूँ, पर पानी से बाहर आकर मैं कुछ नहीं कर सकती। तो फिर बताओ, मैं तुम्हारी कैसे मदद करती? शेर को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने डॉल्फिन से माफी मांगी। डॉल्फिन बोली, मित्र, मैं तुम्हें जल में से एक पौध लाकर देती हूँ। तुम उसका मलहम बनाकर लगा लेना, जल्दी ठीक हो जाओगे। शिक्षा: मित्रता सदा एक समान लोगों में लाभदायक होती है।